गुड आफ्टरनून चिल्ड्रेन, दिस इज़ द थर्ड वीडियो ऑफ योर चैप्टर द फाइटर। इन द लास्ट वीडियो यू रेड अबाउट द डिस्कशन बिटवीन राहुल एंड इमरान टू टेक द मैटर ऑफ ओपनर, एंड हियर द सेम थिंग इज गोइंग ऑन नाउ। आई स्टार्ट फ्रॉम हियर। You are very defensive, Rahul Imran said with a smirk. At that time, in a very unpleasant smile, Imran said to Rahul that you are very defensive. Means you think more about what will happen. So don't worry, everything will be fine. If I win the toss, I will put them in. And Imran said that you don't worry. If our team win the toss, definitely we will elect field and we will try to let them bat first. I love chasing. Imran was confident in the matter of chasing. But Rahul protested. Rahul protested, विरोध करते हुए कहा, लेकिन हम लोग चेजिंग के मैटर में तो इतने स्ट्रांग नहीं है। नो बट डोंट फॉरगेट राहुल, आई एम द कैप्टन एंड यू आर द 12th मैन, रिमेंबर इमरान टंटेड। बट एट वंस इमरान रिप्लाइड इन एंगर सेइंग दैट राहुल यू रिमेंबर दैट यू आर द 12th मैन, तुम 12वें खिलाड़ी हो, तुम इस बात को याद रखो। And I am the captain of this team, Imran taunted him. Imran उसके ऊपर mockingly बोला, हंसते हुए उसका मजाक उड़ाते हुए बोला। Rahul face turned red and he walked out of the room. और काफ़ी गुस्से में राहुल उस कमरे से बाहर चला गया। The next day Srinivas, the best all-rounder of the team, didn't report. But it was the day of final match and the all-rounder Srinivas didn't report. He had sprained his ankle and was out of action. उसके ankle में, उसके टखने में मोच आ गई थी, so he was out of action, means he could not play the match. Rahul also an all-rounder was the automatic replacement. So the 12th all-rounder Rahul took place of the all-rounder Srinivas. Now it was the time of match. James, the rival captain, won the toss and elected to field. The opposition captain James won the toss and he decided to field. Okay. It was a 30 over match. This final match was for 30 over. Greg and Sadiq opened the inning. The opener name was Greg and Sadiq. Sadiq. In the very second over, both were out. But it was a matter of sorrow because Sadiq and Greg both were out only in the second over. Imran held one end up as wickets tumbled at the other end at regular interval. Now all the responsibility was on the shoulder of the captain Imran, and he had stayed on one side, and from the another side, at the regular intervals the wickets were tumbling. Rahul came into bat when the score was 97 for 7 in 23 overs. Finally there was 97 runs in 23 overs and 7 wickets tumbled. At that time Rahul also joined the crease as the next batsman. Imran was playing on a well made 43. When Rahul joined the crease, at that time Imran was playing very well and his score was 43. Two overs later, Imran then at 49 dropped the ball to mid-on and took off. And now finally, after two overs, Imran was at 49 and he hit the ball towards mid-on for stealing a run in his hurry to reach the landmark of 50. And it was his curiousness that he wanted to touch the line of 50 very soon.
He did not realize that the fielder at Midan had dived and brought off a great save. But Imran was extremely curious to complete his 50, so he didn't care that there is a fielder at Midan, and he very well dived and he brought a great saving. काफ़ी उसने अच्छी छलांग लगा करके और इमरान के द्वारा हिट की हुई बाल को रोक लिया और रन जाने से उसको सेव कर लिया. राहुल रियलाइजिंग दैट द रन वॉज सुसाइडल, राहुल जो सेकेंड छोर पे खड़ा था उसने तुरंत चिल्लाया, उसको लगा कि ये रन सुसाइडल हो सकता है, यहाँ पे नुकसान हो सकता है. एड सो हिज एड लेट मी साउटेड, वो चिल्लाया नो बट बाई देन इमरान वॉज हाफ वे डाउन द पिच. लेकिन इट वॉज अ वेरी सॉरोफुल मोमेंट फॉर इमरान. जब तक राहुल चिल्लाता इमरान को रोक पाता तब तक इमरान हाफ पिच तक पहुंच चुका था. तब तक इमरान वॉज हाफ वे डाउन द पिच, वो पिच के आधे पिच तक वो पहुँच चुका था. एज ही टर्न द VHS विकेट कीपर हैड whipped the bells off मीन्स गिल्लियों को उड़ा देना. गिल्लियाँ मतलब जो स्टम्प के ऊपर जो गिल्लियाँ रखी रहती है, इसको स्टम्प को टच करती गिल्लियाँ हवा में उड़ जाती हैं और बैट्समैन आउट हो जाता है. द सेम कंडीशन हैपेंड हियर, द VHS विकेट कीपर वॉज वेरी एक्टिव एज सून एज ही कैप्चर्ड द बॉल एंड ही whipped the balls off, bells off. उसने तुरंत बॉल को कैप्चर किया और सारी गिल्लियों की हवा में उड़ा दिया. व्हाइल वॉकिंग बैक टू द पवेलियन इमरान ग्लेयर्ड मीन्स व्हेन यू विल सी समवन वेरी अटेंटिवली इन एंगर, दैट लुक विल बी नोन एज ग्लेयर्ड एट राहुल हु सिंपली श्रगेड. स्ट्रगेट में स्लिप करना मीन्स वहाँ से किसी पर्टिकुलर प्लेस से आगे बढ़ना या नज़रों को चुराना या किसी जगह से जगह को छोड़कर आगे धीरे धीरे बढ़ना, सरकना जिसको बोलते हैं. अब क्या हुआ, इमरान अब पवेलियन जाते समय while walking back to the pavilion जाते समय इमरान राहुल की तरफ घूमते हुए देखा, जो धीरे धीरे वो सिंपली स्ट्रगेट जो काफ़ी सिंप्लीफाई तरीके से सिंप्लिसिटी में वहाँ से सरक रहा था, मीन्स अपनी क्रीज की तरफ बढ़ रहा था. राहुल टू फॉलोड इमरान इन द नेक्स्ट ओवर बट दिस वॉज अ वेरी बैड न्यूज फॉर द NPS टीम. राहुल आल्सो फॉलोड इमरान मीन्स ही वॉज आल्सो आउट इन द नेक्स्ट ओवर. And now the team was bundled out for 123 in the 26th over. और अब NPS टीम जो राहुल की टीम थी वो सिर्फ 123 रन पर ही 26 ओवर में bundled out हो गई, means all out हो गई. सारे players पूरे 30 overs का game नहीं खेल सके और team all out हो गई. During lunch, Imran confronted Rahul. जब lunch का समय था तो उस लंच के दौरान इमरान ट्राई टू टॉक राहुल. लिसन आई नो यू आर ट्राइंग टू स्पाइट मी बिकॉज ऑफ द आर्गुमेंट वी हैड स्टार्टेड. वंस अगेन इमरान स्टार्टेड द डिस्कशन विद राहुल दैट राहुल यू हैव नॉट डन वेल एंड आई थिंक दैट यू आर डूइंग एवरीथिंग ऑन द बेसिस ऑफ आवर आर्गुमेंट that was happened yesterday, but remember it is the team which comes first. लेकिन यहाँ पे इमरान ने राहुल को याद दिलाते हुए कहा कि हमारे आर्गुमेंट को लेकर के अगर तुम इस तरह से कुछ किए हो, मुझे रन आउट किए हो, क्योंकि इमरान को लग रहा था कि राहुल ने उसे डिलीवरेटली रन आउट किया है, इसीलिए उसने कहा अगर तुम हमारे कल के आर्गुमेंट को लेकर अगर ऐसा कुछ किए हो तो दिस इज नॉट गुड राहुल एंड यू मस्ट रिमेंबर दैट दिस इज टीम
इट इज टीम एंड विच कम फर्स्ट। टीम हम हमारे आपस के बीच की जो भी मैटर है, लेकिन हम एक टीम से खेल रहे हैं और टीम के बीच जो है, हमारी टीम के बीच जो है ये फर्स्ट आने का जो प्रोसेस है वो विदाउट यूनिटी विदाउट कोऑपरेशन इट इज़ नॉट पॉसिबल। इट रिक्वायर्स टीम वर्क। विदाउट टीम वर्क वी कॉन्ट विन द मैच। सो इट कम फर्स्ट दैट व्हाट वी डेडिकेट फॉर आवर टीम। राहुल वाज शॉक्ड। शॉक्ड मीन्स अस्तब्ध रह जाना। राहुल शॉक्ड हो गया, क्यों? बिकॉज राहुल डिडंट नो दैट इमरान विल ब्लेम हिम अबाउट हिज रन आउट। ही कुड नॉट इमेजिन इमरान इवन थिंकिंग दैट ही वुड गेट हिम आउट ऑन पर्पज, क्योंकि इमरान को मालूम और राहुल को मालूम नहीं था कि इस आउट होने वाले पर्पज को लेकर के राहुल उसे ही दोषी देगा। सो ही वॉज शॉक्ड अबाउट इट दैट इमरान विल थिंक अबाउट राहुल एंड दिस इज अ मैटर ऑफ सॉरो फॉर राहुल बिकॉज राहुल डिड नॉट पे हिज अटेंशन फॉर द वर्स्ट फॉर इमरान। सो इट वॉज अ वेरी शॉकिंग मैटर फॉर राहुल। The students finally in this passage you see that the NPS team has completed his inning and now in the next passage our second team in this chapter will play his inning.